आज आ गए हम साइड पे, और साइड पे हम थोड़ा एक गेट लगा रहे हैं, थोड़ा टीम का। भाई दिखाता है। ये वाला टीम का गेट है, इधर मेन गेट पे लगेगा, इधर दिख रहा होगा मेन गेट, ठीक है। इधर ये मेन गेट पे लगेगा टीम का गेट। छोटा सा काम है ये करने आया था साइड पे। बारिश हो रही थी पूरे दिन, तो बारिश में कुछ कर नहीं पाया, थोड़ी रुकी तो कर रहे हैं, ठीक है। मैं दिखाऊंगा फाइनल लगने के बाद, दिखाऊंगा कैसा लगा हमारा गेट। और ऐसे छोटे छोटे ब्लॉग और देखने के लिए मुझे इंस्टा पे फॉलो कर लो, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, अब तक के लिए यही, ठीक है। भाई जो टीन का गेट बनाया था हमने छोटा सा, वो लगा दिया है। तो फाइनल लुक इसका ये है, ये लगा है अपना टीन का गेट, ठीक है।